नमस्कार दोस्तों, आज हम ये छोटा सा एक्सटेंशन बोर्ड लेके आए हैं जिसमें हमारा ये एक पावर सॉकेट रहेगा और एक नॉर्मल सॉकेट रहेगा। तो उसके साथ में ये हमारा एक पावर स्विच रहेगा जो कि पावर सॉकेट को चलाने के लिए, और एक ये हमारा नॉर्मल स्विच रहेगा नॉर्मल सॉकेट को चलाने के लिए। पीछे से मैंने इनका कनेक्शन कर दिया है। आपको एक बार बता देता हूँ, हमारी मेन सप्लाई इन दोनों के कॉमन में जाएगी, दोनों स्विच में। और यहाँ से जैसे ही हम स्विच ऑन करेंगे, यहाँ से मैंने वायर पहले ही ज्वाइन कर रखा है यहाँ पर लाइन में, और यहाँ से मैंने इस सॉकेट के इस वाले लाइन में लिख कर रखा है, जहाँ पर आप देख सकते हैं एल लिखा हुआ है और यहाँ पर एन लिखा हुआ है। तो एल में हमें लाइन देना है और एन में हमें न्यूट्रल देना है, और ये अर्थिंग वाला हमें इनके साथ कॉमन में ज्वाइन करना है। तो यहाँ से हमें देखेंगे तो इस बॉक्स में से हमें एक तो ये अर्थिंग का वायर मिल रहा है और एक ये 4 mm का फेस और न्यूट्रल वायर मिल रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी इसमें मैं चेक करता हूँ तो इसमें हमारा अभी लाइट है। तो हम सबसे पहले MCB बॉक्स को जाएंगे, यहाँ से ट्रिप कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने MCB डाउन करने के बाद ये हमारी जो 4 mm की मेन फेस की वायर आया है, इसे हमने सबसे पहले इन दोनों स्विच में ज्वाइन करा दिया है। और देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा पावर सॉकेट है, तो इसका ये हमारा पावर स्विच है ये वाला। तो इसमें मैंने इन दोनों के नीचे वाला पॉइंट लिया है, इन दोनों में मैंने कॉमन ही ये 4 mm की वायर ज्वाइन करा दी है, ताकि जैसे ही स्विच हम ये ऑन करेंगे, यहाँ से 4 mm वाले वायर से इस सॉकेट में लाइन आ जाए और यहाँ से इस सॉकेट में लाइन आ जाए। तो यहाँ का जो एक पॉइंट बच गया था न्यूट्रल का, इसका मैंने यहाँ पर ये ज्वाइन कर दिया है, और ये जो न्यूट्रल का दूसरा पॉइंट बचा है, इसे हम डायरेक्ट ज्वाइन करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये वाला वायर हमारा 4 mm वाला वायर न्यूट्रल का आया हुआ है, इसे हम ऐसे ही इन्हें कॉमन कर देंगे। और इस सॉकेट के अंदर ऐसे ज्वाइन करा देंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स, मैंने न्यूट्रल को भी इनमें ज्वाइन कर दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक हमारा बोर्ड अब कंप्लीट हो गया है। यहाँ पर मैंने न्यूट्रल भी ज्वाइन कर दिया है और दोनों सॉकेट में इस स्विच के थ्रू फेस भी कनेक्ट हो गया है। अब ये हमारा बचा हुआ पॉइंट जो है, बीच वाला पॉइंट होता है हमारा अर्थिंग का। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर ये अर्थिंग का पॉइंट इस सॉकेट से लिया हुआ है, और ये जो हमारी अब मेन अर्थिंग का पॉइंट आई हुई है, इसमें देखो ये आई हुई है, इसको हम इसके साथ कॉमनली कनेक्ट करेंगे। अब इसको हम ये बीच वाला पॉइंट में ऐसे ज्वाइन करा देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर ये अर्थिंग का भी हमारा ज्वाइन कर दिया है दोनों स्विच के थ्रू। पहले कॉमनली आया, दोनों स्विच के थ्रू हमारा फेस भी कनेक्ट हो गया है और न्यूट्रल भी कनेक्ट हो गया। तो ये अब हमारा सॉकेट अब कंप्लीट है। तो ये जो बचे हुए वायर है, इसे हम काटेंगे नहीं, बल्कि यहाँ पर ही फिक्स कर देंगे ऐसे, ताकि ये बाद में हमारे काम आ सके। इसको हम अच्छे से इसमें फिट करके अच्छे से टाइट कर देंगे। अब फ्रेंड्स, अब बोर्ड को आप सीधा उल्टा देख लेगा, उस हिसाब से टाइट करिएगा। और ये बोर्ड हम यहाँ पर फिट कर देंगे। और फिट होने के बाद चलिए MCB स्टार्ट करके आते हैं।
ये हमारी मेन पावर सप्लाई है, इसे हम ऑन कर देते हैं। अब यहाँ पर हमारा लाइट आ चुकी है दोनों बोर्ड में। देखिए ये हमारा न्यूट्रल है और ये हमारा अर्थिंग है। तो देखिए यहाँ पर सप्लाई आ चुकी है, देखिए इसमें भी हमारी सप्लाई आ चुकी है। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना एंड मेरी वीडियो को लाइक करना।